हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल इंजीनियरिंग एंड इनोवेशन। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि क्या आम बुखार और खांसी कोरोना वायरस हो सकता है। तो चलिए जानते हैं इसे डिटेल में। आजकल का माहौल ऐसा हो गया है कि अगर कोई छींकता है या खांसता है तो लोग उसे घूरने लगे हैं, जिससे ये पता चलता है कि लोगों में जानकारी की बेहद कमी है। लेकिन सवाल ये भी उठता है कि किसी को कोरोना हो जाए तो इसका पता कैसे लगेगा। चलिए इसे समझते हैं। मान लीजिए अगर आपको बुखार है या लगातार खांसी हो रही है तो आपको कम से कम 7 दिन तक घर में रहना चाहिए, और जो लोग आपके साथ रहते हैं उन्हें 14 दिनों तक घर में रहना चाहिए। WHO के अनुसार कोरोना वायरस के कुछ खास लक्षण बताया गया है, जैसे कि लगातार सूखी खांसी आना, तेज बुखार होना, बॉडी में पेन होना और थकावट होना। अगर आपको लगातार सूखी खांसी और तेज बुखार रहता है तो आपको सावधान हो जाने की ज़रूरत है। वहीं अगर आप बहुत ज़्यादा छींक रहे हैं, आपकी नाक भी बह रही है या आपको सर दर्द भी हो रहा है तो आप बीमार हो सकते हैं, मगर इसका मतलब ये नहीं कि आपको कोरोना वायरस हो गया है। आपको बता दें कि कोरोना वायरस का लक्षण 2 से 10 दिन में शुरू हो जाता है। कोरोना वायरस के 2 प्रमुख लक्षणों में सूखी खांसी जो होता है उसमें बलगम नहीं आता है और गले में खराश होती है, जिससे ये पता चलता है कि गला साफ करने की ज़रूरत है। वहीं देखा जाए तो आपको बहुत तेज फीवर रहेगा, 100 डिग्री फ़ारेनहाइट तक। तो अगर आपको सूखी खांसी और फीवर रहता है तो आपको 7 दिन तक अकेले घर पे रहना होगा और आपके फैमिली को 14 दिनों तक घर पे रहना होगा। अगर आपकी बुखार और खांसी ठीक नहीं हो रहा है तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें और कोरोना का टेस्ट कराएं। कोरोना वायरस का कोई इलाज सामने नहीं आया है तो आप अपने सफाई का खास ख्याल रखें। खांसते या छींकते समय टिश्यू या रुमाल का यूज करें और साथ ही अच्छे से अपने हाथों को धोते रहें। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो यूजफुल लगा तो प्लीज़ इसे लाइक एंड कमेंट जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि ऐसे ही यूजफुल वीडियो मैं आप लोगों के लिए बनाता रहूँ।